हाय गाइज, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एक बार फिर स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल ऑल इंडिया जॉब न्यूज 0.2 के ऊपर। तो आज हम बात करने वाले आपके आसाम राइफल, ट्रेड्समैन, क्लर्क और टेक्निकल की जो भर्ती आने वाली है। अब ये 12 सितंबर से ऑनलाइन आवेदन होने वाले हैं। उसके सारे डाउट आज हम क्लियर करने वाले हैं कि उसमें आपको क्या योग्यता रखी गई है, क्या आपका एक्सपीरियंस मांगा जाएगा, क्या आपकी हाइट होगी, क्या चेस्ट होगा, क्या किस प्रकार आपका सिलेक्शन प्रोसेस होगा। पूरी जानकारी हम आज इस वीडियो में जानेंगे। तो बता दूं, यदि वीडियो पर पहली बार है तो वीडियो को लाइक कर दो, और यदि चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन बटन को जरूर दबा लो। क्योंकि आसाम राइफल भर्ती हो, चाहे आपका 41 एफएडी भर्ती हो, चाहे आपका इंडियन आर्मी की कोई भी भर्ती हो, चाहे आपकी अर्धसैनिक बल की एसएससी जीडी हो, जहाँ कहीं भी आपके साथ अन्याय होगा, जहाँ कहीं भी आपको जरूरत होगी, आपका भाई आपके साथ तैयार खड़ा है। आपको एक बात और बता दूं, आसाम राइफल भर्ती की कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आपको एकमात्र ऐसा यूट्यूब चैनल है ऑल इंडिया जॉब न्यूज 0.2, जो अपने आप को खुद का पर्सनल नंबर दे रहा हूँ, खुद का पर्सनल नंबर दे रहा है, यानी कि खुद का पर्सनल नंबर दे रहा है। साथ में भी आपको बता दूं, यदि आपने अभी तक व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लो, क्योंकि वहां पर आपको सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी उपलब्ध होती है। तो प्लीज बता रहा हूँ, टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को जरूर ज्वाइन करो, ताकि हम आगे आने वाले जो भी आगे प्रोसेस है आपकी, यानी कि रिटर्न की एग्जाम की तैयारी, आपकी फिजिकल की तैयारी कैसे करें आसाम राइफल की, वो पूरी जानकारी आपको इसी यूट्यूब चैनल के माध्यम से उपलब्ध करा सके। तो प्लीज यार, वीडियो को शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। कॉन्टैक्ट नंबर सबसे पहले मैं आपको देता हूं, क्योंकि कॉन्टैक्ट नंबर देना बहुत जरूरी है। बच्चों के डाउट क्लियर करना मेरा जिम्मेदारी है। जो बच्चा मेरे यूट्यूब चैनल से जुड़ गया, जो मेरे परिवार का हिस्सा बन गया ना, उसको जॉब लगाना मेरी जिम्मेदारी है, उसका हर एक डाउट क्लियर करना मेरी जिम्मेदारी है। तो प्लीज नंबर नोट कर लो ध्यान से। किसी बच्चे को यदि गलत नंबर नोट हो गया तो गलत कॉल जाएगा, फिर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगी। तो नंबर नोट कर लो, ध्यान से देखना। 90 24 65 47 85, ये मेरे व्हाट्सएप नंबर है और कॉन्टैक्ट नंबर है। आपको कॉल कब करना है ये ध्यान में देख लो। कॉल कब करना है आपको? शाम को 7 से 9 और सुबह 7 से 8, इन 3 घंटों में आप कभी भी कॉल कर लो। आपको सटीक और सत्य जानकारी दी जाएगी, संतुष्ट पूर्वक आपको जानकारी दी जाएगी। ये नहीं कि आपको ऐसे बता दिया जाएगा, नहीं भाई, बिल्कुल जो जानकारी दूंगा ना वो बिल्कुल आपको संतुष्ट पूर्वक जानकारी दूंगा। तो प्लीज बता रहा हूँ, इन्हीं नंबरों पे कॉल करना। नंबर फिर से बोल रहा हूँ, 9024654785, 9024654785, ये मेरे नंबर है। व्हाट्सएप नंबर भी यही है और कॉन्टैक्ट नंबर भी यही है। व्हाट्सएप पर यदि आप कभी भी सवाल पूछ सकते हो, व्हाट्सएप पर आपको दिन में कभी भी जवाब दिया जा सकता है। पर यदि आप कॉल करते हो तो आपको 7 से 9 शाम को और सुबह 7 से 8 बजे के बीच में यदि कॉल करना होगा तो तभी करें। आपको आसाम राइफल भर्ती की पूरी इंफॉर्मेशन दूंगा। कब से फॉर्म अप्लाई हो रहे हैं, क्या हाइट होगी, कौन अप्लाई कर सकता है, कौन अप्लाई नहीं कर सकता, पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को जरूर देखें और वीडियो को शेयर जरूर कर दें, ताकि हर स्टूडेंट के पास ये वीडियो पहुंच सके। एक बात बताऊं, कई बच्चे सोचते हैं यार शेयर क्यों करें। भाई शेयर इसलिए कर दो, यदि आप किसी 2 बच्चों को शेयर करोगे ना, यदि वो 2 बच्चे उस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर देते हो, उस भर्ती की जानकारी आपके माध्यम से मिल जाती है, तो वो आपको कितनी दुआएं देंगे। और दुआओं में तो इतनी शक्ति है कि आप भी जॉब लग जाओगे और वो भी जॉब लग जाएंगे। तो प्लीज यार, रिक्वेस्ट आपसे, वीडियो को शेयर कर दो और वीडियो को लाइक जरूर कर दो, और कमेंट में जो भी क्वेश्चन हो वो जरूर डाल देना, ठीक है ना। वीडियो को लाइक करना कभी ना भूले। तो शुरुआत करते हैं कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है। तो मैं बता दूं, ऑल इंडिया से यदि आप जहाँ कहीं से भी आते हो, बिलोंग करते हो, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो। पर इसमें बता दूं आपको, इसमें स्टेट वाइज आपकी मेरिट वो आएगी, आपकी वैकेंसी आएगी, और आपकी जो केंद्र शासित प्रदेश है ना, उनके अलग से आएगी आपकी। तो इन दोनों में से यदि आप जो भी आपकी वैकेंसी है ना, नोटिफिकेशन, उसको देखकर आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो, किस पोस्ट को बेस्ट मानते हो,
वहाँ से आप अप्लाई कर देना, ठीक है ना। और भी जैसे नोटिफिकेशन आता है, आपको नोटिफिकेशन पूरी डिटेल से बता दिया जाएगा कौन से राज्य में कौन से बच्चों को किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहिए, ठीक है ना। तो बता दूँ आपको, स्टेट और केंद्र की अलग अलग वैकेंसी आएगी, अलग अलग ट्रेड की अलग अलग वैकेंसी बांटी हुई होगी, उसमें आपको अप्लाई करना है। ऑल इंडिया से यदि आप कहीं भी कैंडिडेट ऑल इंडिया से आता है तो कोई भी कैंडिडेट कहीं से भी अप्लाई कर सकता है। अब देखो टोटल वैकेंसी कितनी रहने वाली है, टोटल वैकेंसी इसके अंदर 1230 रहने वाली है। कितनी रहने वाली है, 1230 रहने वाली है। 1230 वैकेंसी रहने वाली है टोटल इसके अंदर। योग्यता बता देता हूँ आपको, ट्रेडमैन के लिए आपकी 10th पास रखी गई है। कई पोस्ट में आपके 2 साल का एक्सपीरियंस भी मांग सका और कई पोस्ट में आपकी ITI भी मांग सकते हैं, तो ये भी ध्यान दो। यदि आप बार बार वगैरह सफाई कर्मचारी से अप्लाई करते हो तो आपको एक्सपीरियंस की जरूरत पड़ेगी भाई। आज ही बोल रहा हूँ, उस नोटिफिकेशन शॉर्ट नोटिफिकेशन में बताया नहीं गया है, पर आपको 2 साल का एक्सपीरियंस यदि बार बार और सफाई कर्मचारी कुक यदि इन पोस्टों से अप्लाई करते हो ना, तो आपका 2 साल का एक्सपीरियंस होना बहुत जरूरी है। क्योंकि यदि 2 साल का एक्सपीरियंस होगा तो वो भी सोचेंगे हाँ बंदे में कुछ दम है। तो प्लीज आप 2 साल का एक्सपीरियंस जरूर बनवा लेना, ठीक है ना। अब बात करते हैं योग्यता क्लर्क की। क्लर्क की आपकी 10+2 रखी गई, यानी 12वीं पास होना चाहिए किसी भी सब्जेक्ट में, जरूरी नहीं है साइंस मैथ कॉमर्स आर्ट्स कोई सा भी सब्जेक्ट हो, और आपका टाइपिंग नॉलेज होना चाहिए आपको, ठीक है ना। क्लर्क में हो, और कैंडिडेट में बता दूं 10+2 वाला कैंडिडेट कोई भी अप्लाई कर सकता है। इसमें एक और बता दूं, फीमेल और मेल कैंडिडेट दोनों के लिए सेम क्वालिफिकेशन है, तो फीमेल और मेल कैंडिडेट दोनों अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आसाम राइफल बहुत अच्छी फोर्सेज मानता हूँ। इंडियन आर्मी के बाद यदि इंडियन आर्मी जितनी सुविधाएं मिलती है तो आसाम राइफल को मिलती है। चलो पहले सुविधाओं की बात कर लेता हूँ, कई कैंडिडेटों के डाउट रहते हैं। तो देखो कैंटीन कार्ड आसाम राइफल में मिलता है आपका, आपको पेंशन वगैरह न्यू पेंशन स्कीम के तहत आसाम राइफल में मिलता है, ठीक है ना। इंडियन आर्मी के साथ ड्यूटी करने को मिलती है, इंडियन आर्मी की वर्दी मिलती है, इंडियन आर्मी का आपको SHS कार्ड मिलता है। इंडियन आर्मी के साथ आप जो कहीं भी रहे हो वो इंडियन आर्मी का सब कुछ मिलने वाला है। एक बात और बता दूं आपको, इंडियन आर्मी के ड्यूटी करोगे ना आप साथ में, तो हो सकता है कि आगे आने वाले दिनों में आसाम राइफल का विलय इंडियन आर्मी में हो जाए, क्योंकि अभी केस चल रहा है। आसाम राइफल बोल रही है या तो हमें होम मिनिस्ट्री के तहत कर दो या हमें डिफेंस मिनिस्ट्री के तहत कर दो। ये आसाम राइफल एक ऐसी फोर्स है जो जिनको दो दो मंत्रालय एक साथ कवर करते हैं। तो आसाम राइफल आपकी होम मिनिस्ट्री और डिफेंस मिनिस्ट्री दोनों में आती है। तो बताना चाहूँगा, हो सकता है इंडियन आर्मी में आ जाए, मिल जाए। तो यदि आप इंडियन आर्मी में पाना चाहते हैं, इंडियन आर्मी का सपना था आपका और वो किसी कारणवश पूरा नहीं हो पाया, तो आसाम राइफल में अप्लाई कर दो भाई, बहुत ही अच्छा मौका आपके लिए। चलो हम बात करते हैं हाइट की। सबसे पहले हाइट का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आए थे कल, तो उसकी में हम बात कर लेते हैं। देखो मेल कैंडिडेट हो, ध्यान से सुनना, मेल कैंडिडेट हो आप, UR यानी जनरल से आते हो, OBC से आते हो, SC से आते हो, तो आपकी 170 सेंटीमीटर आपकी हाइट होनी चाहिए। ये मैं ट्रेड्समैन की बात कर रहा हूँ, आगे आपको जो क्लर्क की है वो बता दूंगा, ठीक है ना। ये ट्रेड्समैन की है, ठीक है ना। अब बात करते हैं ST कैंडिडेट, आपका 162.5 सेंटीमीटर इसके अंदर हाइट मांगा जाता है। ST कैंडिडेट को छूट दी जाती है, और यदि आप हाइट में छूट ले देते हो तो ST कैंडिडेट ध्यान दो, आपको जो रिटर्न है ना वो आपको जनरल से क्वालिफाई करना होगा, तभी आप ST कैंडिडेट में हाइट में छूट मिल सकती है, वरना नहीं मिल सकती। इसकी पूरी जानकारी आप कॉल के माध्यम से ले सकता है कोई भी यदि ST कैंडिडेट है तो। अब बात करते हैं फीमेल की। फीमेल आपका OBC जनरल और SC, इन तीनों की हाइट होगी आपकी 157 सेंटीमीटर। फीमेल कैंडिडेट ध्यान दें, OBC SC जनरल का आपका 157 सेंटीमीटर इसके अंदर हाइट रहने वाला है। अब बात करते हैं ST की। ST की 150 सेंटीमीटर इसके अंदर हाइट रहने वाला है। इसकी जानकारी मैंने पहले दी है। यदि आप ST कैंडिडेट, कोई फीमेल ST कैंडिडेट का लाभ यदि हाइट में लेता है तो उसको जनरल क्वालिफाई करना होगा, तभी आपका सिलेक्शन होने वाला है। अब बात करते हैं, देखो कोर का आसाम जम्मू यदि लद्दाख रीजन से आता है, गोरखा से आता है, आसाम से आता है, उनसे यदि बिलोंग करता है तो आपको 165 सेंटीमीटर मेल हाइट मांगता है और 155 सेंटीमीटर फीमेल की हाइट मांगता है, ठीक है ना। अब बात करते हैं आपकी ट्रेड्समैन की। देखो ट्रेड्समैन की एज कितनी रहेगी, ठीक है ना। एज की बात कर लेते हैं। एज आपकी ट्रेड्समैन की 18 से 23 साल आपकी जनरल कैंडिडेट की एज रहेगी। कितनी रहेगी, 18 से 23 साल की जनरल कैंडिडेट की एज रहेगी। उसमें बता दूं आपको, OBC में आपको 3 साल की छूट मिलेगी,
और SC/ST में आपको 5 साल की छूट मिलेगी। यानी कि OBC वाला कैंडिडेट आपका 26 साल तक 26 साल तक जा सकता है और SC/ST वाला कैंडिडेट आपका 28 साल तक जा सकता है। ठीक है ना। अब बात करते हैं क्लर्क की। क्लर्क में 18 से 25 साल की एज होती है और जनरल और OBC के लिए 3 साल की छूट मिलती है। SC/ST को 5 साल की ये छूट मिलती है। ठीक है ना। अब बात करते हैं हम टेक्निकल की। टेक्निकल में 18 से 25 साल की एज होती है और वही क्लर्क वाला सिस्टम है। OBC को आपकी 3 साल की छूट मिलती है, SC/ST को 5 साल की छूट मिलती है। अब देखो चेस्ट की बात कर लेते हैं। चेस्ट आपको देखो लगभग सब में समान है, क्लर्क में थोड़ी सी डिफरेंस है, तो क्लर्क को अभी आपको बता दूंगा। तो पहले ट्रेड्समैन की हम बात कर लेते हैं। ट्रेड्समैन में आपको देखो UR, OBC और SC कैंडिडेट ध्यान दे 80 से 85 सेंटीमीटर आपका चेस्ट होना चाहिए। नॉर्मल 80 और यदि आप फुलाओगे तो आपका 5 सेंटीमीटर आपका इसके अंदर फूलना चाहिए, तभी आपका चेस्ट इसमें ये रहने वाला है। SC कैंडिडेट आपका ध्यान दे, ST कैंडिडेट 76 से 81 सेंटीमीटर आपका होना चाहिए। नॉर्मल 76 होना चाहिए, 5 सेंटीमीटर फुलाव आपका 81 सेंटीमीटर होना चाहिए। और यदि आप जम्मू, असम, गोरखा इनसे लद्दाख रीजन से बिलोंग करते हो तो आपका इसके अंदर 78 से 83 सेंटीमीटर आपका चेस्ट रहना चाहिए। देखो बात कर लेते हैं क्लर्क की। क्लर्क की बात करते हैं तो देखो UR, OBC और ST, UR, OBC और SC इसके अंदर आपको 165 सेंटीमीटर हाइट मांगता है। और आपको बता दूं इसमें ST कैंडिडेट आपका 165.5 सेंटीमीटर हाइट मांगता है। फीमेल कैंडिडेट ध्यान दें, फीमेल कैंडिडेट के अंदर UR, OBC और SC कैंडिडेट आपका 155 सेंटीमीटर हाइट मांगता है। ST कैंडिडेट आपका 150 सेंटीमीटर हाइट मांगता है। चेस्ट वाला भाग दे तो क्लर्क को चेस्ट में आपको 77 से 82 सेंटीमीटर होना चाहिए और ST कैंडिडेट को 76 से 81 सेंटीमीटर होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं हम जम्मू, कश्मीर, लद्दाख और गोरखा यदि रीजन से आता है तो कोई रेस कैंडिडेट बता रहा हूँ, जम्मू, कश्मीर, गोरखा और जम्मू से यदि लद्दाख रीजन से कोई आता है तो रेस इनकी होगी आपकी 1600 मीटर की रेस होगी 6.5 मिनट में मेल कैंडिडेट को, और फीमेल कैंडिडेट को 800 मीटर की रेस होगी 4 मिनट में। 800 मीटर की रेस होगी आपकी 4 मिनट के अंदर। ठीक है ना। अब बात करते हैं देखो मेल कैंडिडेट की आपकी रेस, ट्रेड्समैन, टेक्निकल, क्लर्क कोई भी हो चाहे आपका मेल कैंडिडेट SC, ST, OBC, जनरल कोई भी हो चाहे आपका, इसके अंदर बता दूं आपको रेस सबके लिए समान रखी गई है। रेस इसके अंदर रखी गई है 5 किलोमीटर की, आपको 24 मिनट के अंदर पूरी करनी होगी। 5 किलोमीटर आपको 24 मिनट के अंदर पूरी करनी होगी। फीमेल कैंडिडेट ध्यान दें, फीमेल कैंडिडेट 1600 मीटर की रेस आपको 8.5 मिनट में पूरी करनी होगी, 8 मिनट 30 सेकंड में आपको पूरी करनी होगी। तो यह आपका फिजिकल का क्राइटेरिया था। और यदि आप चाहो तो मैं इसके लिए सिलेक्शन प्रोसेस भी बता दूं, यदि आप चाहोगे तो इसके लिए सिलेबस का अलग वीडियो लेके आ जाऊंगा, और यदि आप चाहोगे तो इसके लिए मैं हर वीडियो आपके लिए उपलब्ध कराता रहूँगा। आज तक मैं गारंटी लेता हूँ जिस भर्ती का मैंने जिम्मा लिया है, यानी कि चाहे राजस्थान पुलिस हो, चाहे आपका 41 FPD हो, चाहे आपका इंडियन आर्मी से रिलेटेड सीकर, जयपुर, टोंक भर्ती हो, कोई सी भी भर्ती हो, यदि जिस भर्ती का भी यदि मैंने जिम्मा लिया ना, उस भर्ती की जब तक बच्चों की ज्वाइनिंग नहीं होती ना तब तक मैं उसकी पल पल की अपडेट आपको देता रहता हूँ। क्योंकि जिस भर्ती का यदि हमने बीड़ा उठा लिया ना, उस भर्ती का हमारी जिम्मेदारी है आपका सिलेक्शन कराना। तो प्लीज़ बता रहा हूँ यार, चैनल को आज ही सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन के बटन को जरूर दबा लो। और हाँ, टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम चैनल पर आपको इससे रिलेटेड आपको स्टडी मटेरियल उपलब्ध रह जाएगा, और आप मैं बुक भी इसके अंदर आसाम राइफल की बुक भी आपको फ्री करा दूंगा। ठीक है ना। और क्या चाहिए यार, सब कुछ देने को तैयार हूँ। आपसे केवल 2 चीज़ मांगता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक। एक कैंडिडेट कम से कम 5 बच्चों से सब्सक्राइब कराने की कृपा करेगा भाई। आपसे रिक्वेस्ट है, आपके लिए मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप मेरे लिए एक कैंडिडेट 5 जनों से सब्सक्राइब कराएगा, चाहे वो अपने पापा के में करे थे, मम्मी के में करे थे, किसी के में करे। तो आपसे रिक्वेस्ट है आप 5 जनों से सब्सक्राइब जरूर करा लीजिए। ठीक है ना। अब देखो सिलेक्शन प्रोसेस की हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले इसके अंदर होगा आपका PET। क्या होगा इसके अंदर आपका PET होगा। PET का मतलब आप जानते हो सभी, यानी कि PET और PST होगा आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। ठीक है ना। PET और PST
ये दोनों इसके अंदर होने वाला है। सबसे पहला स्टेप ये होगा जिसके अंदर आपका पूरी मैंने प्रोसेस बताई है, ये सभी आपका पहला स्टेप में अंदर होने वाली है। उसके बाद में आपका होगा रिटर्न, लिखित परीक्षा। लिखित परीक्षा होगा। लिखित परीक्षा में बता दूं आपको 25 नंबर का मैथ पूछा जाएगा, 25 नंबर का जीके पूछा जाएगा या जीएस पूछा जाएगा, 25 नंबर का आपका रीजनिंग पूछा जाएगा और 25 नंबर का हिंदी और इंग्लिश पूछा जाएगा। हिंदी एंड इंग्लिश। अब हिंदी और इंग्लिश में कई बच्चे बोलेंगे इंग्लिश में कुछ नहीं आता। भैया हिंदी और इंग्लिश दोनों के 25-25 क्वेश्चन आएंगे। जो आपको सब्जेक्ट अच्छा लगे ना, जिसकी भाषा, जिसकी इंग्लिश है तो इंग्लिश अच्छी है तो इंग्लिश कर ले, और जिसकी भाषा हिंदी अच्छी है तो हिंदी कर ले। इसके अंदर आपका टोटल 100 मार्क्स का ये पेपर होगा और 100 नंबर के ये क्वेश्चन होंगे। ठीक है ना, 100 क्वेश्चन होंगे, 100 मार्क्स होंगे। नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर बिल्कुल भी नहीं होती। ठीक है ना, नेगेटिव मार्क इसके अंदर नहीं होती। बाद में होगा आपका, यदि आप जिससे क्वालिफाई कर लेते हो ट्रेड यदि रिटर्न टेस्ट को, उसके बाद में होगा आपका ट्रेड टेस्ट। तो जिसके लिए ट्रेड से अप्लाई किया हुआ उसका ट्रेड टेस्ट होगा आपका। ये नहीं है कि आप इस ट्रेड से अप्लाई कर रहे हो, क्लर्क से अप्लाई करो ट्रेड टेस्ट नहीं होगा। भाई क्लर्क से आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और जिस ट्रेड से अप्लाई करो ट्रेड टेस्ट होगा। ये टेक्निकल से अप्लाई करो तो भी आपका ट्रेड टेस्ट होगा। ठीक है ना, ट्रेड टेस्ट यदि आप पास कर लेते हो उसके बाद होगा आपका मेडिकल। मेडिकल यदि आप क्वालिफाई कर जाते हो तो मेडिकल क्वालिफाई करने के बाद में आपका होता है ज्वाइनिंग लेटर। ठीक है ना, फाइनल सबमिट में, यानी कि फाइनल आपका जो आता है रिजल्ट वो आता है और उसके बाद हो जाता है आपका ज्वाइनिंग। यह आसाम राइफल की सिलेक्शन प्रोसेस की गारंटी है। और एक बात बताता हूँ मैं आपको, आसाम राइफल आपके दिसंबर में फिजिकल करा लेगी। जहाँ तक मुझे जानकारी मिल रही है आपके दिसंबर में फिजिकल करा लेगी। तो जिस कैंडिडेट को आसाम राइफल ज्वाइन करनी है, आसाम राइफल की भर्ती का सपना पूरा करना है, तो वो कैंडिडेट आज ही तैयारी में लग जाए, अपने रिटर्न की तैयारी कर ले। और एक बात बता दूं, इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर आपको मैथ की क्लासें मिल रही है, जीके की क्लास मिल रही है और आपको रीजनिंग की क्लास मिल रही है। तो प्लीज़ वो क्लासें जरूर ले लें। और हिंदी की क्लास भी चल रही है। आसाम राइफल का पूरा सिलेबस इसके ऊपर चल रहा है, एसएसबी का पूरा सिलेबस चल रहा है। तो प्लीज़ बता रहा हूँ यार, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन के बटन को जरूर दबा लो। इतना मैं आपके लिए कर रहा हूँ, आप थोड़ा सा काम कर दो, वीडियो को शेयर कर दो, चैनल को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो और वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा कर दो। थैंक यू, धन्यवाद। ये जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना। और हाँ, एक बात और बता रहा हूँ आपको, कई कैंडिडेट ऐसे जो घटिया कमेंट कर देना, उन कैंडिडेटों को ध्यान दो यार। आप कैसे हो मुझे कोई नहीं फर्क पड़ता, मैं अपनी जगह सही हूँ, मैं अपने आप को सही समझता हूँ। मुझे कोई, ये है कि मैं एक इंसान हूँ, आप मेरे जैसे नहीं हो सकते। हाँ मानता हूँ आप जैसा मैं भी नहीं हो सकता। और जो कैंडिडेट भद्दे कमेंट करते हैं ना, उन जैसा होना भी नहीं चाहता मैं। ठीक है ना, तो जो भद्दे कमेंट करते हैं ना, वो ध्यान से सुन ले यार। आप ही के घर वाले कभी इस वीडियो को देख रहे होंगे और आपका कमेंट देखेंगे, क्या सोचेंगे, क्यों बच्चे को पढ़ाया, किस लिए पढ़ाया, इसलिए पढ़ाया क्या, क्यों कमेंट करते हो यार। गालियाँ देना सबको आती है भाई, सभी को गालियाँ देने आती है और सब गालियाँ देना जानते हैं। मेरे भी मुंह है, मेरे मुंह में जीभ है, मैं भी आपको गालियाँ दे सकता हूँ, पर आप में और मेरे में फर्क क्या रह जाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है, कमेंट भद्दे ना करो, कमेंट करो, सही करो, कोई दिक्कत नहीं है। यदि कोई आपको वीडियो अच्छा ना लगे तो वीडियो ना देखो यार, कॉल करके बोल दो यार वीडियो अच्छा नहीं है भाई, मैं वीडियो नहीं देख रहा था, मत देखो यार, कोई दिक्कत नहीं है मेरे को। पर प्लीज़ बताना चाहूँगा आपको कि आप ना कमेंट भद्दे ना करो यार, आपसे रिक्वेस्ट है। ठीक है ना, क्योंकि आपके कमेंट आप भद्दे कर दो ना, उनका जवाब देना भी मेरे को आता है, पर मैं आपका जवाब नहीं देता। फर्क क्या रह जाएगा आप में और मेरे में। तो आप यदि आसाम राइफल की तैयारी करना चाहते हो, चैनल को आज ही सब्सक्राइब करो, बेल आइकन बटन को जरूर दबा लो। एक ऐसा मात्र यूट्यूब चैनल है जो आपको ये नंबर दे रहा है, आपके कॉन्टैक्ट, कोई किसी का कॉन्टैक्ट नंबर नहीं देता यूट्यूब चैनल वाले। अपने व्यू बढ़ाने से मतलब है यार, वीडियो को शेयर कर दो। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।